نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بنیادی طور پہ ہمارے لیے سورس آف نالج ہے. یہ ڈسکشن ہم نے سٹارٹ کی تھی لیکچر نمبر 19 سے, اور لیکچر نمبر 20 اور لیکچر نمبر 21 جو ہے بیسیکلی فرسٹ سورس آف نالج, جو پرائمری سورس آف نالج تھے وہ بیسیکلی دو تھے, ایک قرآن ریسائٹڈ, قرآن وہی ریسائٹڈ وہی مطلوب جسے کہتے ہیں, اور سیکنڈ جو تھا سنت. تو قرآن پہ لیکچر نمبر 20 اینڈ لیکچر 21 جو ہے اس میں ڈیٹیل میں ڈسکشن کی جا چکی, قرآن کی اتھینٹیسٹی پہ بھی, قرآن کی جو ہے کمپائلیشن پہ بھی, قرآن کے مختلف اینگلس پہ ڈسکشن ہوئی ہے. آج جو ہے لیکچر نمبر 22 میں انشاءاللہ جو ہم ڈسکس کریں گے وہ بیسیکلی سنت پہ ڈسکس کریں گے. لیکچر نمبر 22 اینڈ لیکچر نمبر 23 یہ دو لیکچرز جو ہیں بیسیکلی یہ سنت کی اتھینٹیسٹی اور اس کی سمری میں آپ کے سامنے بھی رکھ دیتا ہوں ان دونوں لیکچرز کی انشاءاللہ, تو اس پہ انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے. اور بیسیکلی جو اسلام کے اندر سورس آف نالج ہیں, فرسٹ قرآن کو ہم نے ڈسکس کیا, اب سیکنڈ جو ہے وہ آپ کے سامنے سنت کو ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. سنت میں قرآن سنت جو ہے یہ سیکنڈ سورس آف نالج ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو کچھ بھی آپ نے کیا وہ سب کا سب سنت کے انڈر آتا ہے, تو اس کو ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے میں اس دونوں لیکچرز کی سمری جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ سنت سے کیا جو اس لیکچرز کے اندر ہم کیا کیا کور کریں گے انشاءاللہ. تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ فور مین پوائنٹس کو انشاءاللہ ان دونوں لیکچرز میں کور کریں گے. فرسٹ ہے دی اتھارٹی آف سنت, سنت کی حجیت کیا ہے, سنت کو ہم تسلیم کیوں کریں. تو پچھلی ڈیڑھ صدی میں تقریباً 150 ایئرس کے اندر جو ہے جو ویسٹ نے ورکنگ کی ہے اور کچھ مسلمانوں نے بھی ان کو پڑھا, تو اس کی بیس پر مختلف کوشچن جو ہیں وہ ریز ہوئے ہیں اور کوشچن ریز کیے گئے ہیں کہ سنت جو ہے آپ سن کے اقوال, آپ سن کے افعال, آپ سن کے پریکٹیکل جو حجت نہیں ہے, اتھینٹک نہیں ہے, تو اس کی اتھینٹسٹی کو چیلنج کیا گیا. تو اس لیے سب سے پہلے ہم جو ہے دا اتھارٹی آف سننا, دا اتھینٹسٹی آف سننا کو ہم چلو ڈسکس کریں گے. اس میں جو کوشچنس ہیں بیسیکلی جن کو ہم کور کریں گے, یہ تقریباً سکس سیون پوائنٹس ہیں. تو واٹ اسٹیٹس ڈز پروفٹ اکوپائی وین ہی از سینٹ ٹو دا پیپل, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب لوگوں کی طرف بھیجا گیا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسٹیٹس کون سا تھا, اس کے اوپر جو آبجیکشن ہے اس کو انشاءاللہ کور کریں گے. سیکنڈ جو ہے دا اوبیڈینس آف دا پروفٹ از ڈسٹنٹ فرام دا اوبیڈینس آف اے رولر, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اطاعت کریں گے تو اطاعت بطور نبی کریں گے, بطور رسول کریں گے, یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہم پر واجب ہے بطور حاکم. تو یہ ایک اعتراض ہے, اس کو بھی انشاءاللہ کور کریں گے. دا اسکوپ آف دا پروفیٹک اتھارٹی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت کی جو اتھارٹی تھی کیا کیا اتھارٹی تھی, تو مین دو ٹو اتھارٹیز جو ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. فرسٹ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لا میکر ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی ہے کہ آپ لا بنائیں, پرنسپلز بنائیں, آپ اصول بنائیں, آپ گائڈ لائنس بنائیں, آپ اس کے اکارڈنگ تو صحابہ کو ماننا, اس کے بعد ہمارے لیے ماننا بھی وہ ضروری تھا. سیکنڈ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتھارٹی تھی کہ آپ قرآن کی تشریح کریں, قرآن کی تفسیر کریں, ان دونوں اتھارٹیز کو انشاءاللہ آپ کو دیکھیں گے. ان اتھارٹیز کی بیس پر خاص کر سیکنڈ جو اتھارٹی ہے آپ سن کے قرآن کی تفسیر کریں, قرآن کی تشریح کریں, اس اتھارٹی کے اندر جو ہے اس کے اندر ایک کوشچن آتا ہے, ڈز دا ہولی قرآن نیڈ ایکسپلینیشن. قرآن جگہ جگہ کہتا ہے کہ قرآن آسان ہے, قرآن کسی ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے اور واضح ہے, تو اس سے ایک سوال اٹھتا ہے, لوگوں نے سوال اٹھایا ہے تو پھر تشریح کی کیا ضرورت ہے, تو اس کوشچن کو بھی انشاءاللہ دیکھیں گے, ٹیکل کریں گے انشاءاللہ. ففتھ کوشچن جو ڈوائن لمٹ آف دا پروفیٹک اتھارٹی, کچھ نے یہ کوشچن کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اتھارٹی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پروفیٹک ماڈل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا تھا وہ ایک ٹائم پیریڈ کے لیے تھا, وہ ٹائم پیریڈ ختم ہو گیا تو اب وہ اتھارٹی جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور سکس کوشچن جو ہے دا پروفیٹک اتھارٹی ان ورلڈلی افیئرس, کہ جو دنیا کے معاملات ہیں, بعض لوگوں نے یہ کوشچن ریز کیا کہ دنیا کے جو معاملات ہیں یہ بیسیکلی ان میں آپ سم کی اتھارٹی نہیں ہے, آپ سم کی اتھارٹی جو ہے صرف عقائد میں ہیں اور کچھ رسومات جو دین کی ہیں اس کے اندر ہے, اس کے علاوہ کسی چیز میں آپ سم کی اتھارٹی نہیں ہے. سیون کوشچن جو اتھینٹیسٹی آف دا سننا, اٹس ہسٹوریکل اسپیکٹس, بعض لوگوں نے یہ کہا کہ دیکھیں بھائی جو سنت ہے, جو احادیث ہیں, یہ تو تھرڈ سینچری میں جا کے کمپائل کیے گئے ہیں, تھرڈ سینچری میں جا کے ریٹن فارم میں آئے, تو ڈھائی تین سینچریز یعنی 250 ایئرس گزرنے کے بعد جو چیز کمپائل ہو رہی ہے وہ تو سیف ہی نہیں ہے, وہ ٹھیک ہی نہیں ہے, وہ غلط ہے.
तो लिहाजा उसकी अथेंटिसिटी को चैलेंज किया, तो ये 7 क्वेश्चंस को इंशाल्लाह द अथॉरिटी ऑफ सुन्ना द अथेंटिसिटी ऑफ सुन्ना में इंशाल्लाह हम कवर करेंगे। सेकंड जो है वो लास्ट क्वेश्चन की बेस पर ही द प्रिजर्वेशन ऑफ सुन्ना कि सुन्नत को जो तदवीन की गई, सुन्नत को महफूज किया गया तो कितने तरीकों से महफूज किया गया, तो उसमें हम 4 पॉइंट्स को इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। डिफरेंट वेज ऑफ अहादीस प्रिजर्वेशन के मुख्तलिफ तरीकों से हदीस की तदवीन हुई, हदीस को महफूज किया गया, उसमें मेमोराइजेशन है, डिस्कशन है, प्रैक्टिस है, राइटिंग है, इन 4 वेज को इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेकेंड पॉइंट जो है कि भाई हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो हदीस जो है कंपाइल हुई उसको इंशाल्लाह हम देखेंगे, और थर्ड पॉइंट में सहाबा के दौर में जो हदीस की कंपाइलेशन हुई उसका थोड़ा से कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, और फिर सहाबा के दौर के बाद जो है ताबीन के दौर में जो है जिस तरह हदीस को कंपाइल किया गया, और फिर उसकी 1st century, 2nd century, 3rd century में जो हदीस की कंपाइलेशन हुई उसको एक हल्का सा एक जायज़ा आइडिया इंशाल्लाह उसको लेंगे। थर्ड पॉइंट जो इस इन लेक्चर्स में जो हदीस की सोर्स ऑफ नॉलेज में हदीस सुनना, हदीस जो सोर्स ऑफ नॉलेज है उससे रेलिवेंट जो डिस्कस करेंगे वो 3 काइंड ऑफ हदीस, हदीस मुतवातिर है, हदीस मशहूर है और खबर वाहिद है। इन तीनों की डेफिनेशन, इन तीनों का मतलब क्या है, इसको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। और फिर क्रिटिसिज्म ऑफ हदीस, हदीस पर जो क्रिटिसिज्म का जो एक नॉलेज है जिसको तनकीद कहते हैं, जिसको जरह तादील कहते हैं अरबी की इस्तेलाह में, तो इस क्रिटिसिज्म को जो है इंशाल्लाह हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्रिटिसिज्म के बेसिकली 4 स्टैंडर्ड्स हैं, उन 4 के 4 स्टैंडर्ड्स को इंशाल्लाह लास्ट में डिस्कस करेंगे। फिर लास्ट में इंशाल्लाह हदीस की 2 टाइप्स को डिस्कस करेंगे, हदीस जो रिजेक्टेड हैं और हदीस जो एक्सेप्टेबल हैं। एक्सेप्टेबल हदीस का ये क्राइटेरिया जो आपके सामने है, जो नैरेटर्स की सिक्योरिटी है कि उसको छान भटक करना, छानना नैरेटर्स को, जो चैन है नैरेटर्स की कि जो रिवायत करने वाले हैं उनके बारे में तहकीक करना उसको डिस्कस करेंगे। सिक्योरिटी ऑफ द कंसिस्टेंसी ऑफ द चैन ऑफ नैरेटर्स, नैरेटर्स की जो चैन है वो कंटिन्यू है कि नहीं, कंटिन्यूसली चल रही है या डिस्कनेक्ट हो रही है कहीं से, इसको भी इंशाल्लाह ये सेकंड जो है क्राइटेरिया है हदीस को परखने के लिए, सही हदीस को परखने के लिए। और थर्ड जो है कंपैरिजन ऑफ इट्स चैन एंड टेक्स्ट विद अदर अवेलेबल पाथ ऑफ नरेशन इन द सेम मैनर्स, कि दूसरे जो हदीस की चेन्स हैं एक टीचर से है, एक दूसरे टीचर से, एक थर्ड टीचर से, तो इन सारी चेन्स को आपस में और इसके टेक्स्ट को आपस में कंपेयरटिव स्टडी जो है उसको कंपेयर करना, उसको आपस में कंपेयर करके फिर उसके बाद रिजल्ट्स को देखना, उसकी बेस पर परखना हदीस को कि ऑथेंटिक है कि नहीं है। और थर्ड जो एग्जामिनेशन ऑफ द चेन एंड द टेक्स्ट ऑफ द हदीस इन द लाइट ऑफ अदर मटीरियल अवेलेबल, जो भी दूसरे अवेलेबल मटीरियल हैं उसकी लाइट में जो है उसकी चेन को परखना, उसकी टेक्स्ट को परखना। ये 4 जो हैं बेसिकली क्राइटेरिया है क्रिटिसिज्म ऑफ हदीस का, इसको लास्ट में देखेंगे। और इन 4 इस जो 4 पॉइंट्स हैं, इन 4 पॉइंट्स की बेस पर इंशाल्लाह हदीस की 2 टाइप्स करेंगे, हदीस रिजेक्टेड एंड एक्सेप्टेबल। फिर एक्सेप्टेड हदीस की जो है हदीस हसन है, हदीस सही है, उसको इंशाल्लाह डिस्कस करके इस डिस्कशन को हम क्लोज कर देंगे। तो अब हम उसको कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले जो अथॉरिटी ऑफ सुन्ना में हम डिस्कस करेंगे, तो जो सुन्ना ऑफ द होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेप्टेड एज एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इस्लामिक लॉ, इस्लामिक ज्यूरिपुडेंस, नेक्स्ट इम्पॉर्टेंस ओनली टू द होली कुरान, दिस स्टेटस ऑफ सुन्ना हैज रिमेन्ड अनचैलेंज्ड एंड अनडिस्प्यूटेड थ्रू आउट द सेंचुरीज। देयर हैव बीन मैनी डिफरेंसेस अमंग मुस्लिम इन देयर ज्यूरिस्टिक ओपिनियन, बट द अथॉरिटी ऑफ द कुरान and the sunnah of the holy prophet sallallahu alaihi wasallam was never denied by any jurist. ke takriban 1400-1500 saal guzar gaye hain, is duran kabhi bhi kisi ne sunnat ka inkar nahi kiya, sunnat ki authenticity ka inkar nahi kiya, lekin the position is still the same. abhi bhi musalmanon ke haan quran hadith ki jo authenticity hai wahi position hai uski, ke koi bhi hadith ka inkar nahi karta. lekin jo orientalist hain, jab unhone working ki, jab unhone islam ko padhna shuru kiya, इस्लाम की सोर्सेज को पढ़ना शुरू किया, तो फिर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर भी ऑब्जेक्शन लगाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असर रिवायात जो थी उस पर भी ऑब्जेक्शन लगाए, जिसकी वजह से उन्होंने सुन्नत पर जो है इश्कालात एतराज़ात पेश किए। फिर उनकी जो वर्किंग थी, उनकी जो स्टडी थी, उनकी जो रिटन मटीरियल था उसको हमारे मुसलमानों ने पढ़ा, और जो मुसलमानों ने उनको पढ़ा उसकी बेस पर मुसलमानों को, मुसलमानों ने जो है फिर बहुत मुख्तलिफ मुसलमानों ने, जैसे सैयद अहमद खान साहब थे, इस तरह के दूसरे परवेज थे, तो इन लोगों ने फिर जो है सुन्नत का इनकार कर दिया। और सुन्नत का इनकार इस कुछ ने तो डायरेक्टली इनकार कर दिया कि सिर्फ कुरान जो है वो अथॉरिटी है, कुरान जो है वो
अथेंटिक है, बाकी कोई भी सोर्स अथेंटिक नहीं है, और उनको कुरानियीन कहते हैं, सिर्फ कुरान को मानने वाले कहते हैं। और सेकंड कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने सुन्नत का इनकार तो नहीं किया, लेकिन सुन्नत की अथेंटिसिटी पर, सुन्नत की अथॉरिटी पर जो है ऑब्जेक्शन रेज किए। तो बेसिकली आगे बाकी जो स्लाइड्स हैं, जैसे मैंने अभी एक ओवरव्यू दिया कि, तो उसके अंदर जो उन्होंने एतराज़ात उठाए जो सुन्नत के ऊपर, कि सुन्नत की अथेंटिसिटी को चैलेंज करने के लिए जो ऑब्जेक्शन लगाए, तो उन ऑब्जेक्शंस को इंशाल्लाह आगे जो स्लाइड्स हैं उनके अंदर हम इंशाल्लाह टैकल करेंगे उनको। सबसे पहले हम डेफिनेशन ऑफ सुन्ना, सुन्नत की डेफिनेशन क्या है, हदीस की जो है तारीफ क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है, इसको देखेंगे। हदीस बेसिकली लिटरली मीन्स सेइंग, स्पीच, कन्वर्सेशन। ये हदीस कहते हैं, बात को भी कहते हैं, स्पीच को भी कहते हैं, कन्वर्सेशन को भी कहते हैं, किसी से डिस्कशन कहते हैं, मुहादसा कहते हैं कन्वर्सेशन को भी, और सेइंग किसी की कॉल को, किसी की बात को जो है हदीस कहते हैं। ये तो लिटरली अगर डिक्शनरी के अंदर इसकी मीनिंग्स को देखेंगे आपको मिलेंगे। द सुन्नाह हैज बीन डिफाइंड बाय द स्कॉलर ऑफ द साइंस ऑफ हदीस एज फॉलो। ये जो आपके सामने हाईलाइटेड है, ये सुन्नत की तारीफ है, जो हदीस के मुहद्दिसीन ने इसकी तारीफ की है, उसूल हदीस के जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने इसकी जो तारीफ की है, ये बेसिकली है कि ए वर्ड स्पोकन, जो आप सल्लम ने बात कही, और एन एक्ट डन, जो आप सल्लम ने जो काम किया, और एक और एक कन्फर्मेशन गिवन बाई द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप सल्लम ने किसी चीज़ की कन्फर्मेशन दी, तो ये तीनों चीज़ों का नाम जो है बेसिकली सुन्नत है, तीनों चीज़ों का नाम बेसिकली हदीस है। फर्स्ट आप सल्लम के अकवाल, सेकेंड जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक्ट, आप सल्लम के आमाल, आप सल्लम के जो किया, और थर्ड जो है आप सल्लम की कन्फर्मेशन गिवन बाय द होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कन्फर्मेशन से क्या मुराद है? तो कन्फर्मेशन से क्या मुराद है, कन्फर्मेशन से मुराद ये है जिसको अरबी में तकरीर कहते हैं बेसिकली। तकरीर अगली स्लाइड में उसकी वर्ड जो है टेस्ट अप्रूवल भी कहते हैं उसको, वो आपके सामने आ जाएगा। तो इन दिस डेफिनेशन इज टर्म एज इन अरबिक एज तकरीर, व्हाट इज मीन्ड बाय दिस टर्म इज लाइक समबडी सेड समथिंग और एक्ट इन ए पर्टिकुलर मैनर, एंड हिज सेइंग और एक्ट came to the knowledge of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he either confirmed it in express words or remained silent without giving any indication of disapproval. Such silence being an implied approval of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is also included in the term sunnah. क्या आप सल्लम के सामने कोई काम किया गया और आप सल्लम ने उससे डिसएग्री नहीं किया, आप सल्लम ने अपने अल्फाज में उसको उसकी कंफर्मेशन दे दी, आपने कह दिया ठीक है ओके, या आप सल्लम के सामने वो काम किया गया और वो काम की अप्रूवल आप सल्लम से चाहिए थी, लेकिन आप सल्लम उस पर चुप रहे, तो ये भी अप्रूवल कंसिडर की जाएगी, तो उसको कहते हैं कंफर्मेशन गिवन बाय द होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये थर्ड पार्ट है सुन्नत का। तो बहरहाल ये सुन्नत के थ्री मेन, सुन्ना इंक्लूड्स थ्री पार्ट्स, थ्री एंगल्स, सेइंग ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक्शंस ऑफ द मोहम्मद प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एंड टेस्ट अप्रूवल्स, एंड जो इसको कंफर्मेशन मैंने कहा था जो इसको तकरीर कहते हैं। तो ये तीन बेसिक जो हैं ये सुन्नत के पार्ट हैं। तो आप सल्लम के अकवाल जैसे इन्नमल आमाल बिन्नियात, आमाल का दार मदार नियतों पर है, अर्राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, के रिश्वत खाने वाला, रिश्वत लेने वाला, देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। के इसी तरह बहुत सारे अकवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं कि मल्लम युवक्किर, मल्लम युवक्किर कबीरना वलम यरहम सगीरना फलैस मिन्ना, जो हमारे बड़ों की इज्जत नहीं करता, जो हमारे छोटों पर रहम नहीं करता, वो हम में से नहीं है। ये आप सुन के अकवाल हैं। और एक्शंस जो हैं आप सुन, जैसे नमाज पढ़ के सिखाई, पांच वक्त की नमाज पढ़ी, जितनी रकतें पढ़ी, ये सारी की सारी चीज़ें आप सुन के एक्शन से पता चलती हैं। आप सुन ने जिस तरह नमाज पढ़ी, आप सुन जिस तरह जिहाद किया, आप सुन ने जिस तरह जो है बाकी आमाल प्रैक्टिकल लाइफ में जिस तरह अपनी बेगमात के साथ रहे, दोबारा वो एक्शन जो आप सुन के, वो भी हमारे लिए सुन्नत और हदीस कंसिडर किए जाते हैं। टेस्ट अप्रूवल, इसकी एग्जाम्पल जो है एक एक हदीस आपके सामने है। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत क़दिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन ग़ज़वति तबूक। क्या आप सल्लम ग़ज़वे तबूक से वापस आए, वो गर्मी के महीने में जो ग़ज़वे तबूक हुआ था, आप सल्लम ने उस वक्त डोनेशन भी कलेक्ट की थी लोगों से, और खैबर या खैबर के ग़ज़वे से करीब करीब हुए थे ये ग़ज़वात, वापस आए और फिर सहवत यहाँ सिकरुन, तो इनके एक ताकचा बना हुआ था, जैसे कबर्ड होता है छोटे छोटे, अब तो कबर्ड बन गए हैं, छोटे छोटे अलमारियाँ का बन गए, उसको ताकचा कहते हैं बेसिकली, कि वो दीवार में नीचे एक जगह बना दी जाती थी, ऊपर पर्दा लगा दिया जाता था, उसको कहते हैं सहवा सितरुन, उस पर पर्दा लगाया था। फहब्बत रीहुन, तो हवा चली, फकशफत नाहियत सितरे, तो वो पर्दा हटा, पान बना थे आयशा, उसके अंदर गुड़ियाँ रखी थी आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा, तो फ़कालमा हादा या आयशा, तो आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेगम साहिबा से, जो उनकी चहेती लाडली बेगम साहिबा थी, तो उनसे पूछा कि बताइए ये क्या रखा हुआ है आपने, ये पर्दे के पीछे जो हटा है तो ये क्या है? तो
خالد بنات یہ میری گڑیاں ہیں ورا بینہن فرسن ان سے یہ کھیلتی تھیں تو آپ نے دیکھا ان کے درمیان میں گڑیوں کے درمیان فرسن لہو جناحان من رقاعن کہ ایک گھوڑا تھا اس کے دو پر بنے ہوئے تھے اور وہ پر جو ہے کپڑے کے بنائے ہوئے تھے فقال ما هذا الذي ارى وسطهن یہ درمیان میں کیا ہے یعنی یہ گڑیوں کے درمیان میں کیا ہے قالت فرسن یہ گھوڑا ہے تو قال وما هذا الذي عليه اس کے اوپر کیا ہے یعنی اس کے اوپر جو کیا بنا ہوا ہے پر جو بنے تھے ان کی طرف اشارہ کر کے آپ نے فرمایا قالت جناحان یہ پر ہیں اس کے تو قال فرسن له جناحان گھوڑے کے بھی پر ہوتے ہیں بلّہ کیا تو قالت اما سمعتا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سنا اب عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ معصومانہ پن دیکھیں کہ آگے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دے رہی ہیں کہ اما سمعتا کہ آپ نے سنا نہیں ہے ان لسلیمان خیلا لها جناح سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے ہوتے تھے اور ان کے پر ہوتے تھے ان پروں سے اڑا کرتے تھے قالت فضحك حتى رأيت نواضجا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور ہنسے اتنے ہنسے جیسے کہکہ مار کے انسان ہنستا ہے یہاں تک کہ مجھے پیچھے داڑھ کے جو دانت ہیں وہ نظر آنے لگے تو بہرحال اب دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ گڑیاں رکھی تھیں ان گڑیوں سے وہ کھیلتی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان گڑیوں سے جو چھوٹی چھوٹی گڑیاں تھیں ڈولز تھیں ان سے کھیلنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت بھی نہیں دی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ کوئی بات نہیں کی تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کنفرمیشن تھی کہ ہاں آپ اس چھوٹی چھوٹی گڑیوں سے کھیلا جا سکتا ہے بڑی گڑیوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں ہے اور ویسے بھی بچیوں کی عادت ہوتی ہے گڑیوں سے کھیلنا اور اللہ پاک نے ان کی فطرت میں رکھا ہے میری بیٹیاں ہیں وہ گڑیوں سے کھیلتی ہیں اور بیٹا میرا گاڑیوں سے کھیلتا ہے تو اب یہ فطرت میں رکھا ہے مطلب جو بچوں کی نیچر ہوتی ہے اللہ پاک نے بچیوں کی نیچر میں یہ بات رکھی ہے کہ وہ گڑیوں سے کھیلتی ہیں اور اسی طرح گھر گادی اور ان کو سنبھالنا ان کے کپڑے سینا اور اس طرح کرنا یہ ان کی نیچر اللہ پاک نے فطرت میں رکھا ہے کیونکہ نیچر ہی ایسی بنائی ہے تو بہرحال یہ ٹیسٹ اپروول کی ایک ایگزامپل ہے اس طرح بہت ساری ایگزامپلس ہیں جن کو کوٹ کیا جا سکتا ہے سمجھا جا سکتا ہے اس کو تو بہرحال یہ سنت کی تعریف تھی اب نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے بیسیکلی وہ فرسٹ کوسچن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ہم حدیث کو اگر آپ دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسٹیٹس کیا ہے What status does a prophet occupy when he is sent to the people کہ آپ جب بھی کسی پروفٹ کو جب بھی کسی نبی کو لوگوں کی طرف بھیجا جاتا ہے تو اس وقت ان کا اسٹیٹس کیا ہوتا ہے تو has he no higher status than that or a messenger carrier or a postman who after delivering the letter has no concern with its whatsoever کہ بھئی ایک پوسٹ مین ہے آیا اس نے ڈاک ڈیلیور کی اور اس نے آ کے ڈاک دے دی اس ڈاک کے اندر اس لیٹر کے اندر اس خط کے اندر کیا لکھا ہوا ہے کون سا میسج لکھا ہوا ہے اسے کوئی کنسرن نہیں ہے وہ ڈاک دیتا اور چلا جاتا ہے اپنے پیسے ریسیو کرتا ہے پیسہ کیا نبی کا اسٹیٹس ایسے ہی تھا کہ وہ ایک ڈاکیے کی طرح تھے ایک میسج ڈیلیور کرنے والے تھے کہ انہوں نے میسج ڈیلیور کر دیا اور اس کے بعد ان کا کوئی کنسرن نہیں ہے میسج کا کنٹینٹ کیا ہے میسج کو پریکٹیکلی کرنا کیسے اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے تو دا آنسر از کیا ہوگا in the negative کہ نہیں ایسا نہیں ہے ان کا status the prophet are not sent merely to deliver the word of Allah they are also required to explain the divine book to interpret it to expound it to demonstrate the ways of its application and to present a practical example of its contents کہ وہ practically کر کے دکھائیں اس content کو سمجھائیں اس کو detail میں discuss کریں اس کی تشریح کریں their duty is not restricted to reciting the words of the book the words of the holy book rather they are supposed to teach it and to train people to run their lives in accordance with its requirements to nabi ka jo zimmedari thi wo sirf ye zimmedari nahi thi ki message deliver kar dein balki nabi ka jo status tha jab kisi bhi nabi ko bheja gaya us nabi ki basic responsibility ek to ye thi ki wo message convey kare dusri basic zimmedari basic responsibility nabi ki ye bhi thi کہ وہ نبی جو ہیں وہ پریکٹیکلی اس میسج کو کر کے دکھائیں اس کو سمجھائیں اس کی ڈیٹیل بتائیں اس کی ریکوائرمنٹس بتائیں یہ ساری چیزیں بتانا بھی نبی کی ذمہ داری ہے اس کی بیس پر فور پروفیٹک مشن یہ مختلف تقریباً قرآن کی چار صورتوں کے اندر جو انشاءاللہ اگلے سلائیڈ میں آپ کے سامنے ڈسکس کروں گا تھوڑا سا کہ اس کے اندر تین صورتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے چار جگہوں میں قرآن کریم کے اندر نبی کے پروفیٹک مشن کو جو ہے اس کو ڈسکس کیا ہے فور پروفیٹک مشن کو ڈسکس کیا ہے یہ جو آپ کے سامنے آئے تھے سورہ آل عمران سورت نمبر 3 آیت جو ہے 164 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم کہ اللہ تعالیٰ احسان جتا رہے ہیں مومنین پر کہ تمہارے درمیان میں نے ایک رسول بھیجا ہے اب رسول بھیجا ہے تو کرے گا کیا جب میں نے پہلے اس کو مینشن کیا تھا شاید آپ لوگوں کو یاد ہو کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فور پروفیٹک مشن کی دعا مانگی تھی کہ یہ نبی یہ کریں گے
और उस वक्त मैंने वो सारी चारों आयात को मेंशन किया था। क्या करेंगे, मिन अयतुलु अलैहिम आयाती, फर्स्ट रिसाइटेशन ऑफ द वर्सेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की जो आयात हैं उनकी वो तिलावत करके दिखाएंगे। वो युज़कीहिम टीचिंग द बुक ऑफ अल्लाह, युज़कीहिम मेकिंग द पीपल प्योर, कि वो लोगों की प्योरिफिकेशन करेंगे, उनको प्योर करेंगे, प्रैक्टिकली करके उनको दिखाएंगे कि कैसे जो है गलत फीलिंग्स को ख़त्म किया जा सकता है और सही फीलिंग्स को लाया जा सकता है। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन मैं अगली स्लाइड में करूँगा। तो सेकंड, थर्ड, वो युअल्लिमुहुम अल-किताब वल-हिकमा, थर्ड और फोर्थ जो है बेसिकली टीचिंग द बुक ऑफ अल्लाह, टीचिंग द विजडम, ये विजडम की तालीम देना, हिकमत की तालीम देना, अल्लाह की किताब की तालीम देना। वह इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, इससे पहले जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखातब थे वो गुमराही में थे, उनको पता नहीं था। तो ये फोर प्रोफेटिक मिशन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन चारों मिशंस को पूरा करने के लिए भेजा गया था। ये फोर प्रोफेटिक मिशन को थोड़ा हम द फोर वर्सेज ऑफ द होली कुरान, ये सूरह बकरा के अंदर है, सूरह आल इमरान में है और सूरह जुमा में है। दो आयात बेसिकली सूरह बकरा में है, 129 and 151, और सूरह आल इमरान में 164, और सूरह जुमा में आयत नंबर 2 जो है, इनके अंदर ये चार फोर प्रोफेटिक मिशन को अल्लाह ताला ने डिस्कस किया है। तो वो फोर प्रोफेटिक मिशन क्या है, ही इज द अथॉरिटी इन द वे द होली कुरान, द कुरान हैज टू बी रिसाइटेड, द होली बुक द होली कुरान हैज टू बी रिसाइटेड। रिसाइटेशन जो है, तिलावत जो है, उसके अंदर अथॉरिटी आप सल्लम की जात है। उसको कह रहे प्रोनाउंसिएशन कैसे होगी, उसको पढ़ना कैसे है, सिंगुलर पढ़ना है, प्लूरल पढ़ना है, जबर पढ़नी है, ज़ेर पढ़नी है, कैसे पढ़ना है, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अथॉरिटी है। वो जैसे पढ़ के सिखाएंगे वैसे मुसलमानों को पढ़ना जरूरी है, और साहबा ने वैसे सीखा। सेकेंड, जो आप सल्लम का मिशन था, प्रोफेटिक मिशन, ही हैज़ टू फाइनल वर्ड इन द इंटरप्रिटेशन ऑफ द बुक, कि कुरान की जो इंटरप्रिटेशन है, कुरान की जो एक्सप्लेनेशन है, वो फाइनल अथॉरिटी है उसकी। आप सल्लम उसकी एक्सप्लेनेशन जो दी है वही फाइनल एक्सप्लेनेशन है, किसी की अपनी एक्सप्लेनेशन आप सल्लम की एक्सप्लेनेशन के सामने एक्सेप्टेबल नहीं होगी। तो कुरान को एक्सप्लेन करना, कुरान की तशरीह करना, कुरान की तफसीर करना, कुरान की वजाहत करना, ये नबी करीम सल्लम की जो मेन काम था। ही इज द ओनली सोर्स ऑफ विच द विजडम बेस्ड ऑन डिवाइन गाइडेंस कैन बी लर्नड, जो विजडम जो है, जो हिकमत है, किस सिनेरियो में, किस सिचुएशन में क्या डिसीजन लेना है, किन बेसिस पर डिसीजन लेना है, तो उन उस डिसीजन के जो कंपोनेंट है, उसके जो पिलर्स हैं, और उस डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी जो है, उस डिसीजन लेने के जो गाइडेंस हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं, वो कौन सिखाएगा, ये हिकमत कौन सिखाएगा, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएंगे। बुक को अलग से मैंशन किया, हिकमत को अलग से मैंशन किया, विजडम को अलग से मैंशन किया। यहाँ पर विजडम से मुराद जो है सुन्नत है, विजडम से मुराद बहुत सारे मुफस्सिरीन अलामा इब्ने कसीर जो हैं, अब्दुल मंसूर हैं, और बाकी जो तफसीर की किताबें हैं उन्होंने कहा है यहाँ पे हिकमत से मुराद, विजडम से मुराद सुन्नत है, आप सल्लम के अकवाल, अफाल, आप सल्लम टेस्ट अप्रूवल, ये सारी की सारी इंक्लूडेड है इसके अंदर, विजडम के अंदर। फोर जो है, ही इंटरेस्टेड विद द प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ऑफ द पीपल टू ब्रिंग दिस टीचिंग इन टू प्रैक्टिस, के जो भी टीचिंग थी इसको प्रैक्टिस में लेके आना, लोगों की प्रैक्टिकल जो है उनकी ट्रेनिंग करना, उनको सही और गलत उंगली पकड़ के सिखाना, ये गलत है, ये सही है। और बहुत सारी अहादीस ऐसी मिलेंगी आप सल्लम की कि जिसमें आप सल्लम ने प्रैक्टिकल लाइफ जो है कुछ करके सिखाया और दिखाया कि ऐसे करो, ये किया है। तो ये फोर बेसिक जो हैं, दीज फंक्शन ऑफ द होली प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैन नेवर बी कैरियड आउट अनलेस हिज टीचिंग बोथ ओरल एंड प्रैक्टिकल। ये जो आप सल्लम की टीचिंग है, ये कभी भी कोई भी बंदा मुसलमान प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं ला सकता जब तक कि आप अथेंटिसिटी, आप सल्लम की जो वर्ड्स हैं उसकी अथेंटिसिटी को एक्सेप्ट ना करें, और जो आपके एक्शंस हैं उनकी अथेंटिसिटी को कोई एक्सेप्ट ना करें। तो मुस्लिम हु आर गिवन अंडर हिज ट्रेनिंग आर मेड बॉर्न टू ओबे एंड फॉलो, जितने भी आप सल्लम की ट्रेनिंग में आए थे सहाबा थे, वो इस बात के पाबंद हैं कि वो आप सल्लम को फॉलो भी करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को माने भी। तो फंक्शन बी एंड सी आप देख सकते हैं, फंक्शन बी एंड सी, फर्स्ट जो है वो तिलावत है, लेकिन थ्री फंक्शन को हम देख लेते हैं, बी एंड सी एंड डी, इन तीनों को हम देखते हैं। तो फंक्शन बी एंड सी जो है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानने से रेलिवेंट है, यानी आप सल्लम जो बात कहेंगे चाहे वो विजडम में हो या होली बुक में हो, होली बुक से कुरान जो है, कुरान की तशरीह हो, उसकी एक्सप्लेनेशन हो, या हदीस की बात हो, तो उसको मानना, मुसलमानों को ए एंड बी को मानना, ओरल जो आपकी डिस्कशन है उसको मानना जरूरी है। और जो डी है, डी के अंदर आप सब जो प्रैक्टिकल किया है, आपके जो एक्शंस हैं वो हमारे लिए अथेंटिसिटी हैं, अथॉरिटी हैं, उसकी अथेंटिसिटी को हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तो हम उसको फॉलो करेंगे। तो लिहाजा बी
एन सी में आप सिस्टम की बातों को मानना है और डी के अंदर आपकी प्रैक्टिसेस को मानना है और उसको फॉलो करना है। तो उसकी बेस पर दो वर्ड्स कुरान ने यूज किए जगह जगह आप सिस्टम के बारे में, एक इताअत की वर्ड यूज किया है, दूसरा इत्तिबा का वर्ड यूज किया है, एक इताअत का वर्ड यूज किया है और दूसरा इत्तिबा का वर्ड यूज किया है। इताअत टू ओबे और इत्तिबा टू फॉलो। इताअत क्या होती है और इत्तिबा क्या होती है, इस अरबी के वर्ड को हमें फर्दर आगे इस पर एक्सप्लेन करते हैं इसको इंशाल्लाह। इताअत जो है बेसिकली, इताअत जो है, इताअत किसी की बात मानना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात की, चाहे वो बात सुन्नत की सूरत में हो, चाहे वो बात कुरान की तशरीह की सूरत में, जो कुरान की तशरीह होगी वो भी सुन्नत का पार्ट है। तो इन बातों को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को मानना जरूरी है। और सेकंड जो है वो है इत्तिबा। इत्तिबा असल में अरबी में कहते हैं कि आपकी अम्मी आगे चल रही हैं तो आप अम्मी के कदमों के ऊपर चलें, कदमों के निशानों पर चलें, इसको कहते हैं इत्तिबा, किसी के कदमों के निशान को फॉलो करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे किया है उसी तरह आप भी करें, इसको कहते हैं इत्तिबा। तो बेसिकली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस जो है वो मैसेंजर नबी का है, रसूल का है, उसके एंगल से दो चीज़ें हमें मानना ज़रूरी है। आप सुनते फोर प्रॉफिटिक मिशन, उनमें से सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ, सेकेंड एंड थर्ड जो है वो आपकी जो गाइडेंस है उसकी इताअत करना है, और फोर्थ जो है वो आपकी प्रैक्टिकल लाइफ को हमारा इत्तिबा करना है उसका। तो ये जो इताअत है, इताअत या इताअ है, इसको हम पहले देख लेते हैं कि इताअत क्या है और जो इत्तिबा है उसको देखते हैं। तो इट इज मेंशन इन एक्सप्रेस टर्म्स बाय द होली कुरान इन अ लार्ज नंबर ऑफ वर्सेस व्हिच गिव द मुस्लिम्स अ मैंडेटरी कमांड टू ओबे एंड फॉलो हिम। द ओबीडियंस इताअ ऑफ मैसेंजर, आसम की इताअत करना, ओबीडियंस ओबे करना। This term refer to the orders and saying of the Holy Prophet. आप सुनने जो हुक्म किए, आप सुन की जो saying है, आप सुन जो अकवाल हैं, उनकी तरफ ये refer करती है। It is in this background that the Holy Quran insists repeatedly on the obedience of the Prophet, so much so that is mentioned side by side with the obedience of Allah. जहाँ पे ये कहा अतीउल्लाह, वहाँ क्या अतीउर रसूल, कि तुम अल्लाह की इताअत करो, वहाँ पे साथ है रसूल की इताअत भी करो। इसको आगे हम देखते हैं। देखें, कुल अती अल्लाह व रसूल फइन तवल्लु फइन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, कि तुम अल्लाह की इताअत करो और फिर फरमाया रसूल की इताअत करो। तो ये इताअत बेसिकली रसूल की बातों को मानना है, रसूल के अवामिर को मानना है, उनके ऑर्डर्स को मानना है, और अल्लाह की इताअत जाहिर बात है कुरान को मानना है, वो पहले हम डिस्कस करके आ चुके। सेकेंड जो है इत्तिबा, इत्तिबा कहते हैं फॉलोइंग ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलना, ये बेसिकली है इत्तिबा है। तो दिस टर्म रिलेट्स टू हिज एक्ट्स एंड प्रैक्टिस। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक्शंस हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक्ट्स हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिस हैं, ये जो टर्म्स हैं, टर्म है उसके साथ रिलेट है। By ordering the Muslim both to obey and to follow the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, the Holy Quran has given an authority to both his saying and acts. The Quran ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्वाल को भी अथॉरिटी माना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल को भी अथॉरिटी माना है। This term used by the Holy Quran in respect of the prophets is the ittiba to follow. इसके बारे में अल्लाह फरमाते हैं सूरह आल इमरान आयत नंबर 31, قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم। अगर तुम ये कहते हो, ان كنتم تحبون الله, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा क्या है, फतबेउनी, तुम मेरी इत्तिबा करो। अल्लाह के नबी फरमाने मेरी इत्तिबा करो, मेरे नक्शे कदम पे चलो, मेरे एक्शंस को फॉलो करो, मेरी प्रैक्टिसेस को फॉलो करो, फिर क्या होगा, यहबिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगे, यग़फिर लकुम, और तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देंगे, वल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह बख्शने वाले, अल्लाह माफ करने वाले। तो बहरहाल इससे ये पता चला कि जो भी नबी आए हैं, तो फर्स्ट क्वेश्चन जो बेसिकली रेज किया गया था ओरिएंटलिस्ट की तरफ से, मुस्तशरिकीन की तरफ से, मगरब ज़दा जो हमारे मुसलमान हैं उनकी तरफ से, जो फर्स्ट क्वेश्चन जो रेज किया गया था, वो फर्स्ट क्वेश्चन ये था बेसिकली कि नबी जो आए हैं इनकी इत्तिबा बहसियत नबी ज़रूरी नहीं है, बल्कि उन्होंने मैसेज डिलीवर कर दिया, आप उस मैसेज को जैसे भी समझें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप जैसे भी समझेंगे उसके अकॉर्डिंग फॉलो करेंगे, ऐसा नहीं है। बल्कि कुरान को अगर आप कोई पढ़े, डिटेल में पढ़े, तो उसके बाद उसको पता चलेगा
کہ نبی کی اتباع بھی ضروری ہے، نبی کی اطاعت بھی ضروری ہے۔ اور اس اینگل سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی اقوال ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی اقوال ہیں وہ اتھارٹی ہیں، اس کی اتھینٹسٹی کو قرآن نے خود پروف کیا ہے۔ تو لہٰذا اس سے اوپر والی اتباع اور اطاعت سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ دو ٹو کائنڈز آف ریولیشن جو ہے ہمیں سمجھ آتی ہیں، وہی کی دو قسمیں سمجھ میں آتی ہیں۔ یہ پہلے ہم ڈسکس بھی کر چکے، لیکن اب یہ اس قرآن کے اینگل سے ڈسکشن کرنے کے بعد یہ سمجھ میں آیا، دا ریولیشن دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم ریسیوڈ فرام اللہ از آف ٹو ڈفرنٹ کائنڈز، دو ہیں۔ دا ریولیشن آف دا قرآن دا ہولی بک ریسائٹڈ جسے کہتے ہیں، جس کو الوحی المطلوب کہہ سکتے ہیں، اس کو ہم قرآن کہتے ہیں۔ الوحی المطلوب کے دا ریولیشن وچ کین بی ریسائٹڈ ان دا پریئرس، جس کو آپ قرآن نماز میں پڑھ سکتے ہیں، جس کی تلاوت کر سکتے ہیں، تو یہ قرآن ہے۔ اس کو ہم ریسائٹڈ جو ریولیشن ہے اس کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو سیکنڈ کائنڈ جو ہے دا ریولیشن ریسیو بائی دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے جو ان کو گائیڈنس دی تھی فرام ٹائم ٹو ٹائم، ٹو لیٹ ہم نو دا پلیئر آف اللہ، اللہ کی رضا ان ڈے ٹو ڈے افیئرس اینڈ دا ڈیٹیلز آف دا پرنسپلز لیڈ ڈاؤن ان ہولی قرآن ود دیئر کریکٹ انٹرپریٹیشن۔ So this kind of revelation is not conveyed to the people verbally. It has been demonstrated through the saying and acts of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The second kind of revelation jo hai wo non recited hai, jiski tilawat hum namaz mein nahi karte, usko hum sunna keh sakte hain. Sunna kya hai? Basically aap sun ki saying, aap sun ke aqwal, aap sun ke afaal, aap sun ki disapproval, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنفرمیشن، یہ ساری سنت میں انکلوڈیڈ ہیں۔ تو بہرحال اوپر والی ڈسکشن اطاعت اور اتباع کی بنیاد پر اطیع اللہ و اطیع رسول سے اتنی بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فور پروفیٹک مشن ہے، اس سے یہ بات پروف ہوتی ہے کہ دو طرح کی وحی اللہ نے دی ہے۔ ایک وحی مطلوب ہے جس کی تلاوت ریسائٹڈ ہے، جو قرآن ہے، اس کو ہم ڈسکس کر چکے۔ سیکنڈ جو ہے وہ نان ریسائٹڈ ہے، جو سننا ہے، اس کو ہم ابھی ڈسکس کر رہے ہیں۔ تو اس کے سنت کی جو ہے اتھینٹسٹی، اتھارٹی پتہ چلتی ہے، سنت اتھینٹک ہے یہ پتہ چلتی ہے۔ اب تھوڑا سا ہم ڈیٹیل میں نہیں جاتے، اس 16 ورسز کو آپ اسٹڈی کریں گے، وہ میں ابھی یہاں نہیں دے رہا۔ اگر کسی کو ریکوائرڈ ہوں گی تو وہ مجھے ٹیکسٹ کر دے، مجھے ای میل کر دے، تو اس کو میں انشاءاللہ وہ ساری آیات ای میل بھی کر دوں گا۔ تو یہاں پہ میں نے اس کی سمری ڈالی ہے کہ دا سیکنڈ کائنڈ آف ریولیشن پروڈ بائی دا ہولی قرآن، کہ سیکنڈ کائنڈ آف ریولیشن کو انشاءاللہ ہم قرآن سے پروف کریں گے۔ تو اس میں سے کچھ ایگزامپلس دوں گا کہ قرآن، بیسیکلی قرآن کو اکیلے جو ہے وہ حدیث کے بغیر نہیں سمجھا جا سکتا، قرآن کو سنت کے بغیر نہیں سمجھا جاتا۔ جن لوگوں نے سنت کا انکار کیا اور یہ کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کے میسج کو کنوے کرنے آئے ہیں، باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پریکٹیکل لائف تھی وہ ہمارے لیے اتھینٹک نہیں ہے، اس کی اتھینٹسٹی کو انہوں نے نہیں مانا، تو وہ کیسے قرآن پہ عمل کریں گے؟ کچھ اگزامپل میں آپ کے سامنے دوں گا کہ قرآن نے خود مینشن کیا ہے کہ اس کے بغیر، اس کے بغیر آپ قرآن کو بھی نہیں سمجھیں گے۔ مثال کے طور پر کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں چلے گئے، سورہ بقرہ کا مدینے میں سب سے پہلے اترنے والی جو سورت ہے وہ سورہ بقرہ ہے، 143 آیت نمبر 143، وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بیت المقدس کی طرف نماز پڑھا کرتے تھے، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکہ میں گزارے، مکہ میں گزارے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف، جو بیت المقدس ہے قدس کا جو ایریا ہے، شام کا ایریا، اس کی طرف نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو کہتے ہیں وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، جو ہم نے قبلہ بنایا تھا آپ کے لیے جس کے اوپر آپ نماز پڑھا کرتے تھے، ہم نے بنایا۔ اب آپ دیکھیں قرآن کہتے ہیں ہم نے وہ قبلہ بنایا، تو قرآن میں تو مینشن ہی نہیں ہے بیت المقدس کا قبلہ بنانا، تو قبلہ پہلے والے جو قبلے کی کنفرمیشن ہے وہ کہاں سے پتہ چلے گی؟ وہ حدیث سے پتہ چلے گی۔ الا نعلم من يتبع الرسول من قد على عقبيه وان كانت لكبيرة الا على الذين۔ تو اس قبلے کو جب تبدیل کیا، پہلا قبلہ جو بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو، پھر اس کے بعد مکہ کے اندر، مدینہ کے اندر جب آگے تو آپ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھا کرتے تھے، تو بار بار آسمان کی طرف اوپر نظر اٹھا کے دیکھتے تھے کہ ابھی حکم آ جائے اور میں خانہ کعبہ کی طرف مڑ کے نماز پڑھوں۔ تو اس وقت آپ صلی اللہ تعالیٰ نے قبلے کو تبدیل کیا۔ تو پہلے جو قبلے کا حکم تھا وہ کہاں ہے؟ قرآن میں تو ہے کوئی نہیں، تو وہ کہاں ہے؟ وہ حدیث کے اندر۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کی بات کو حدیث کے بغیر نہیں سمجھا جا سکتا۔ اچھا، دوسرے ایک اور ایگزامپل آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کی ڈیٹیل آپ کے سامنے ہے کہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اپنی بیگم سے راز کی بات کی، اثر نبی الابا ازواج، ایک راز کی بات اپنی باز ازواج اپنی بیگمات کو بتائی، حدیثن فلما نبأت به واظهره الله عليه، تو اس بیگم نے وہ راز کی بات کسی اور کو بتا دی۔ جب کسی اور کو بتا دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بیگم سے پوچھا آپ نے کسی اور کو بتا دی؟ اس بیگم نے کہا آپ کو کس نے بتایا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نبأت به واظهره الله عليه،
عرف بعضه واعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من انبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. آپ سے فرمایا کہ مجھے علیم خبیر نے خبر دی. تو اللہ نے جو خبر نبی کو دی تھی اس راز کے بارے میں کہ اس عورت نے اس بیگم نے کسی اور کو یہ راز بتا دیا ہے, یہ خبر کہاں سے آئی؟ وہ ظاہر پتہ قرآن میں تو وہ مینشن نہیں, وہ حدیث سے بتائی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ حدیث بھی اتھینٹک ہے, حدیث کے بغیر قرآن کو نہیں سمجھا جا سکتا. اسی طرح اگر آپ آگے فردر دیکھیں تو this second kind of revelation is not contained in the, usko agar aap dekhen, the holy quran says to the holy prophet sallallahu alaihi wasallam, quran kya kehta hai nabi kareem sallallahu alaihi wasallam se, quran ye kehta hai wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima, ke allah taala ne aapki taraf quran ko utara, kitab ko utara, wal hikma aur hikmat ko utara. To allah taala ne is ayat ke andar in this verse the revelation of the wisdom has been mentioned as separate from the revelation of the book, ke quran ki kitab jo hai usko alag zikr kiya aur hikmat ko alag zikr kiya. Iska matlab kitab alag cheez hai, hikmat alag cheez hai. To ye jo hikmat ki taleem hai quran kareem ke andar, hikmat jo hai, hikmat 20 jagahon pe zikr hua hai, 19 ayat mein 20 jagahon pe zikr hua hai, aur 10 jagahon pe hikmat ko kitab ke sath zikr kiya hai. Aur is kitab se alag kitab murad hai, quran murad hai, aur hikmat se wisdom murad hai. Wisdom kaun si? Sunnat murad hai, ahadees murad. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزیں عنایت کی ہیں, ایک کتاب عنایت کی اور دوسری حکمت عنایت کی ہے, وزڈم عنایت کی ہے. حکمت کیا ہوتی ہے؟ حکمت ڈیلی بیسس پر جو ہماری پریکٹسز ہو رہی ہیں ان پریکٹس میں صحیح ڈیسیجن لینا, یہ بیسیکلی حکمت ہے. صحیح کام کرنا یہ بیسیکلی حکمت ہے. اور وہ جو صحیح کام ہے وہ آپ سن کی پریکٹس, وہ جو صحیح کام کی آپ گائڈ کر رہے ہیں وہ آپ سن کے اقوال ہیں, اسی کو ہم سنت کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس حکمت کی تشریح میں بہت سارے مفسرین, جمہور مفسرین, میجورٹی آف جو جو اس حدیث کو قرآن کو ایکسپلین کرنے والے ہیں, اس کی ایکسپلینیشن دینے والے ہیں, قرآن کی تفسیر کرنے والے ہیں, تو انہوں نے اس حکمت سے مراد سنت لی. تو بہرحال انزل اللہ علیک الکتاب, کتاب سے مراد قرآن آ گیا, والحکمہ اور وزڈم سے مراد سنت مراد ہے. لیکن یہاں پر بھی بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں, وزڈم سے مورل پرنسپلز مراد ہیں, جس کی بیس پر انہوں نے سورہ اسراء کی آیت 22 سے لے کر 39 تک مراد لیا ہے. اس کی ڈیٹیل ڈسکشن کی جا سکتی ہے, اس کے اوپر میں نے ایک آڈیو ایک ڈسکشن کی تھی, وہ میرے پاس آلریڈی اس کے اوپر ریسرچ موجود ہے. لیکن ابھی آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک قرآن دیا ہے اور دوسری حکمت دی, اور حکمت سے مراد اکارڈنگ ٹو مفسرین جو حکمت سے مراد جو ہے سنت ہے, آپ سن کے اقوال افعال اور ٹیسٹ اپروول انفارمیشن جو ہے وہ مراد ہے, یہاں پہ کہ آپ سن نے پریکٹیکل جو کر کے دکھایا مسلمانوں کو وہ مراد ہے. اب جو 16 ورسز جو ہیں آیات ہیں ان کی سمری آپ کے سامنے صرف رکھ دیتا ہوں کہ 16 جو آیات ہیں ان دا ہولی قرآن which affirm not only the existence of the unrecited revelation but also its reliability and authenticity and its binding nature, we will summarize the conclusion that stand proved in the light of the holy quran. So 16 jo ayat hain unki summary agar nikali jaye usko samne rakhte hue ye 6 points jo hain ye aapke samne as a summary hum aapke samne rakhte. اچھا 6 پوائنٹ میں سے فرسٹ ون, the function of the holy prophet sallallahu alaihi wasallam like other prophets is not only to convey the divine book, he is also to teach the book, to teach the wisdom and to make people pure by training them practically. کسی بھی نبی, جو بھی نبی اللہ نے بھیجی ہیں, ان ساری آیات کو آپ سامنے رکھیں, 16 ورسز کو, 16 آیات کو سامنے رکھیں, تو پہلا بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ تمام انبیاء کو جب اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے تو ان انبیاء کو بھیج کر صرف یہ نہیں کہا کہ ایک میسج کنوے کر دو, بلکہ پریکٹیکلی ٹریننگ دیں, کر کے دکھائیں. فرسٹ پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ, دا اوبیڈینس آف دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم از ایز نیسیسری ایز دا اوبیڈینس آف اللہ سبحانہ و تعالی, بیکاز دا لیٹر ہیز آلویز بین مینشنڈ ان دا ہولی قرآن کمبائنڈ ود دا فارم, کہ جیسے اللہ تعالیٰ کی اطاعت ضروری ہے, اتباع ضروری ہے, اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ضروری ہے, کیونکہ قرآن نے جہاں بھی اللہ کی اطاعت کو ذکر کیا وہاں نبی کی اطاعت کو, کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ کی اطاعت ذکر کی اور اپنی اطاعت کو ذکر کیا اور نبی کی اطاعت کو ذکر کیا, یعنی جتنی جگہوں پہ بھی تمام آیات آپ کھنگال کے دیکھ لیں قرآن, جہاں بھی اللہ کی اطاعت کا ذکر ہوگا وہاں نبی کی اطاعت کا ذکر ہوگا. ہاں ایسا ہے کہ نبی کی اتباع کا ذکر تو ہے الگ سے, اللہ کی اطاعت کا ذکر نہیں,
क्योंकि पता है अल्लाह तआला की इत्तबा कुरान के अंदर है, लेकिन नबी की इत्तबा जो वो हदीस के अंदर है जो कुरान में मेंशन नहीं है, जो कुरान का हिस्सा नहीं है। इसलिए नबी की इत्तबा तो अकेले से अल्लाह ने जिक्र की है, लेकिन अल्लाह ने जहाँ अपनी इताअत की बात की है वहाँ कुरान में नबी की इताअत की बात जरूर की है। किसी एक आयत में भी ऐसा नहीं है जहाँ अल्लाह की इताअत हो वहाँ नबी की इताअत का जिक्र ना हो। सेकंड पॉइंट, द ओबीडियंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन प्रैक्टिकल इज द ओबीडियंस ऑफ द अल्लाह एंड द लेटर कैन नॉट बी कैरीड आउट एक्सेप्ट थ्रू द फॉर्मर। कि अल्लाह तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा ही अल्लाह की इत्तबा है, यानी जो अल्लाह के नबी की इत्तबा करेगा वो अल्लाह की इत्तबा करेगा, और अल्लाह की नबी की इत्तबा किए बगैर अल्लाह की इत्तबा नहीं हो सकती। ये कुरान में मेंशन कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, मेरी इत्तबा करो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। और कुरान में दूसरे का मेंशन भी किया है कि जो अल्लाह के नबी की इत्तबा करता है वो अल्लाह की इत्तबा करता है। तो थर्ड पॉइंट जो है कि अल्लाह की नबी की इत्तबा ही अल्लाह की इत्तबा है, और जो अल्लाह की नबी की सुन्नत को ही नहीं मानता तो फिर अल्लाह की नबी की इत्तबा नहीं करेगा। जब अल्लाह की इत्तबा नहीं करेगा तो अकॉर्डिंग टू कुरान वो अल्लाह की इत्तबा नहीं करेगा। फोर, द मुस्लिम्स आर बॉर्न not only to obey the holy prophet sallallahu alaihi wasallam but they are also under obligation to follow him. चौथा पॉइंट ये है कि आसम के अकवाल, आसम की बातों को मानना, इताअत काफी नहीं है मुसलमानों के लिए बल्कि इत्तेबा भी जरूरी है। यानी जहां पे आसम की अकवाल को मानना जरूरी है, आसम की बातों को मानना जरूरी है, वहां ये भी जरूरी है कि नबी करीम की इत्तेबा की जाए, नबी करीम सल्लम को फॉलो किया जाए, नबी करीम के नक्शे कदम पे चला जाए, नबी करीम की सुन्नत को प्रैक्टिकल लाइफ में लाया जाए। प्रैक्टिस जो है मुसलमान की अकॉर्डिंग टू नबी करीम की प्रैक्टिस। तो फोर्थ पॉइंट ये है कि सिर्फ इताअत काफी नहीं है, नबी के अक़वाल को मानना, नबी के अक़वाल की मानना ये काफी नहीं है बल्कि नबी की इत्तबा भी जरूरी है। इत्तबा तो उनकी प्रैक्टिकल लाइफ को भी फॉलो करना जरूरी है। व्हाट एवर द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेज और डज इन हिज कैपेसिटी ऑफ मैसेंजर इज ऑलवेज बेस्ड ऑन और कंफर्मड बाय अ रिवीलेशन फ्रॉम अल्लाह। फिफ्थ ये है, जो भी आप सल्लम ने प्रैक्टिकल लाइफ में किया, चाहे आप सल्लम के सामने कोई काम हुआ उसकी कंफर्मेशन आपने दी, ये सब का सब आप सल्लम की तरफ अल्लाह तआला की तरफ से कंफर्म है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी बोलते हैं वो आप सल्लम की ख्वाहिश, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पर्सनल जो है ओपिनियन नहीं होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिकल लाइफ, आप सल्लम की डिस्कशन सारी की सारी एज ए मैसेंजर हैं, एज ए रसूल हैं, पर्सनल प्राइवेट कोई भी डिस्कशन, कोई भी डिसीजन नहीं आ सकता। जो भी आपने पर्सनल डिसीजन भी लिया है उसको अल्लाह तआला ने कंफर्म कर दिया, या तो गलत या तो सही, उसकी कंफर्मेशन आ गई है अल्लाह तआला की तरफ से, सबको कंफर्म किया है। तो आप सल्लम की प्रैक्टिकल लाइफ, आप सल्लम की सेंग्स, आप सल्लम के अक़वाल, आप सल्लम का फाल टोटल जो है वो हमारे लिए बाइंडिंग है, उनको मानना हमारे लिए जरूरी है। क्यों? उसको अल्लाह ने खुद कंफर्म किया, इसी वजह से हम कहते हैं कि वही नॉन रिसाइटेड सुन्नत क्या है, ये वही है, ये भी जैसे कुरान वही है ऐसे सुन्नत भी वही है, क्योंकि इसकी कंफर्मेशन अल्लाह ने खुद दी है और कंफर्म कर दिया अल्लाह ने। ये उन आयात जो 16 वर्सेस हैं उसकी समरी के तौर पे आपके सामने मैं रखता हूं। द रिवेलेशन इज समटाइम्स, सिक्स पॉइंट, द रिवेलेशन इज समटाइम्स कंटेन इन द होली कुरान एंड कॉल्ड द रिसाइटेड रिवेलेशन, एंड समटाइम्स It is sent down in addition to the Holy Quran, and the same is termed as unrecited revelation, al-wahyu al-ghayr al-matlub. तो कुछ वही तो वो है जो कुरान में आपको मिलेगी, 6666 आयात को मिलेंगी, लेकिन कुछ वही वो हैं जो कुरान करीम में मेंशन नहीं है, कुरान में जिक्र नहीं है, कुरान का हिस्सा नहीं है, वो वही unrecited है, unrecited है, उसको हम सुन्नत कहते हैं, उसको हम हदीस कहते हैं, और उसी के authenticity की बात मैं अभी कर रहा हूँ। तो बल ये 16 आयात की सिक्स पॉइंट में आपके सामने समरी रखी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आप सल्लम के अफ़ाल हमारे लिए बाइंडिंग हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें हैं वो वही हैं और वही से अप्रूव्ड हैं, लिहाजा आप सल्लम की इताअत करना हमारे जिम्मे, इताअत करना भी ज़रूरी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करना भी ज़रूरी है। अच्छा, अब एक और एतराज़, फर्स्ट क्वेश्चन ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस क्या है, अब सेकेंड क्वेश्चन ये है कि बाज़ लोगों ने जिन्होंने हदीस का इनकार किया, it is sometimes said the holy quran when it ordains
The obedience of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam means his obedience in the capacity of a ruler or a head of the state, and not in the capacity of a prophet sallallahu alaihi wasallam. Ab aap dekhen ke baad logon ne aitraz ye kiya ki nahi theek hai mana Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam ko baat ko manna hai, lekin unne kaha ki unki jo aqwal the, unke jo afaal the, unki jo practical life thi, wo as a ruler thi, as a leader thi, hukmaran thi. Aur zahir baat hai कि आप जब हुक्मरान की बात माननी हो तो हुक्मरान जिस वक्त जिस दौर में चल रहा है उसी वक्त के लिए वो सूटेबल होते हैं उनके अहकाम. तो वो जिस वक्त हुकूमत कर रहा है तो हुकूमत का हाकिम जो है, हाकिम की जितने भी डिसीजन होते हैं, हाकिम की जितनी भी डिस्कशन होती है, वो उसी वक्त के लिए सूटेबल होती है, बाद के लिए सूटेबल नहीं होती. तो इन लोगों का जिन्होंने ये क्वेश्चन रेज किया है, उनका ओपिनियन ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवाल थे वो सहाबा के लिए तो एक्सेप्टेबल थे, सहाबा के लिए तो उनकी ऑथेंटिसिटी एक्सेप्टेड थी, उनकी अथॉरिटी थी. लेकिन जब आप सलम हाकिम नहीं रहे, अब जब नेक्स्ट कोई और हाकिम आएगा तो वो हाकिम जो भी ऑर्डर करेगा अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन इर्द-गिर्द के जो हालात हैं उनके अकॉर्डिंग अगर कोई नया डिसीजन लेना चाहता है, कोई नया हुक्म लेना चाहता है, कोई नई बात करना चाहता है, तो वो ठीक ही कर सकता है. उसके अकॉर्डिंग टू सुन्ना, अकॉर्डिंग टू सेइंग ऑफ द प्रॉफिट, अकॉर्डिंग टू द प्रैक्टिसेस ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होना जरूरी कोई नहीं. तो इसी बेस पर ये एक ऑब्जेक्शन रेज किया गया, एक एतराज देखा गया कि उस आप सलम की जो है इस मैसेंजर होने की कैपेसिटी में, प्रॉफिट होने की कैपेसिटी में आपने बातें नहीं की, बल्कि रूलर होने की कैपेसिटी में, हाकिम होने की कैपेसिटी में बातें की. ये एतराज है. तो सारी बातें से पता चला कि कुरान अथेंटिक है, हदीस अथेंटिक नहीं है. दीन की अथेंटिसिटी उसी टाइम के लिए थी जब आप सलम हाकिम थे, अब बाद में हाकिम नहीं रह रहा था उसकी अथेंटिसिटी नहीं. सेकेंड क्वेश्चन ये, दिस फॉल्स is based on the misconception that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was ordered to be obeyed in his capacity of a ruler and not in the capacity of a prophet or messenger. ye main us question ka misconception ki reason hai, uski wajah hai. ab is question ka hum three angles se iska answer diya ja sakta hai, isko jawab diya ja sakta hai. whatever the holy quran has directed towards the obedience, lekin seedhi si baat hai, quran ne jahan bhi allah ne nabi ki itaat aur ittiba ki baat ki to rasool ka hai. कहीं भी ये नहीं कहा कि आमिर कहते हैं हुक्म करने वाले, कहीं भी ये नहीं कहा अतीउल आमिरा, अतीउल हाकिमा, अतीउ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नहीं कहा. जहां भी कहा है ओबीडिएंस ऑफ द मैसेंजर, कि अतीउ रसूल, रसूल की इत्तबा करो. तो अब सीधी सी बात, आपसे अगर कहें ओबे योर फादर, अपने अब्बू की इत्तबा करो, तो आप कहेंगे कि अब्बू, बहसीत अब्बू इत्तबा करेंगे या बहसीत मर्द इत्तबा करेंगे. वो मर्द है, एक मैन है, एक मैन के एंगल से इत्तबा करें, नहीं अब्बू की हैसियत से इत्तबा करें. ओबे योर टीचर, अब हम टीचर की बात माने, अब टीचर की बात मानेंगे तो टीचर, जब आपको टीचर कहा जा रहा है तो आप टीचर की कैपेसिटी में उसकी बात मानेंगे या टीचर से हट के उसकी कैपेसिटी मानेंगे. ऑब्वियस है जो टीचर कहा जा रहा है टीचर की कैपेसिटी में बात मानेंगे. तो इसी तरह ओबे द मैसेंजर, अगर आपको ये कहा जा रहा है कि एक रसूल की बात माने तो रसूल की कैपेसिटी में बात मानने की बात की जा रही है. ये ऑब्वियस है कि रसूल बार बार अल्लाह कह रहे हैं, उसका मकसद भी यही है कि रसूल की कैपेसिटी में बात माननी है, प्रॉफिट की कैपेसिटी में बात माननी है, मैसेंजर की कैपेसिटी में बात माननी है. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो प्रॉफिट थे वो सिर्फ उस जमाने के लिए नहीं थे, आगे हम चलो डिस्कस करेंगे, हर जमाने के लिए. सेकंड जो एंगल है जिससे हम इस क्वेश्चन को टैकल कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, एट वन ओकेजन एट लीस्ट द होली कुरान हैज रिमूव्ड इवन इस क्वेश्चन को रिमूव कर दिया. एक जगह पे कुरान, यानी एक जगह पे कुरान ने इस क्वेश्चन को रिमूव किया. क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ओ दोज़ हु बिलीव, ओबे अल्लाह एंड ओबे द मैसेंजर एंड दोज़ इन अथॉरिटी अमंग यू. अब यहां पे देखें तीन को मेंशन किया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, नंबर 1, व अतीउर रसूल, और रसूल मैसेंजर की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, प्रॉफिट की इताअत करो, इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम एंड दोज इन अथॉरिटी अमंग यू, और हाकिम की इताअत करो. अब कुरान ने हाकिम को अलग जिक्र किया, जब हाकिम को अलग जिक्र किया तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह के नबी की इताअत बहसियत रसूल है, बहसियत हाकिम नहीं है. लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत बहसियत रसूल है, बहसियत हाकिम नहीं. इसलिए वो जो क्वेश्चन रेज किया गया कि अब लोग ये कहते हैं कि आप सल्लम की हदीस उसी वक्त के लिए अथॉरिटी थी और आज के लिए अथॉरिटी नहीं है, क्योंकि हाकिम की तौर पर आपने जो बातें की वो हाकिम के तौर पर एक्सेप्टेबल थी. तो बहरहाल कुरान ने ऐसा जो है यहाँ पे इस चीज़ को कुरान ने मेंशन कर दिया, और इस चीज़ को अगर कुरान को कोई पढ़ता हो, समझता हो, तो वो कभी भी ये नहीं कह सकता. अब देखे ना, अती और रसूल कह दिया, उतुल अम्र और जो हाकिम थे उनको अलग मेंशन कर दिया. फोर्थ वन, द ऑबीडियंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बेस्ड ऑन द
unrecitable issue. अच्छा अब सीधी सी बात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही आती थी, एक वही जो कुरान का हिस्सा है, एक वही जो कुरान का हिस्सा नहीं, जो अभी डिस्कस कर चुके हैं. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही आती थी, और वही जब आती थी तो कोई भी हाकिम ये कह सकता है कि मुझे वही आती, वो कहेगा मुझे वही आती है लिहाजा मेरे जो गाइडेंस है वो सारी जिंदगी है. तो हाकिम में और रसूल में एक फर्क है. हाकिम जो भी डिसीजन लेता है वो हालात को देख के वक्ती तौर पर डिसीजन ले लेता है, लेकिन रसूल जो डिसीजन लेता है वो हालात, अभी के हालात को भी देखता है और मुस्तकबिल में आने वाले हालात को अल्लाह दिखाते हैं और वही के जरिए बता देते हैं ये डिसीजन. और क्योंकि रसूल को उसकी उम्मत ने फॉलो करना है, और कौन सी उम्मत ने फॉलो करना है, पहले नबी आया करते थे एक जमाने के लिए, मैं डिस्कस करूंगा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी उम्मतों के लिए, सारे जमानों के लिए. तो इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब फॉलो करेंगे तो आप सल्लम जो हुक्म करेंगे, जो डिसीजन लेंगे, जो हुक्म करेंगे, जिस चीज से मना करेंगे, तो वो सिर्फ उस वक्त के सहाबा को मना नहीं करेंगे, वो आपका डिसीजन सारी उम्मत के लिए होगा हमेशा. आगे हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे. तो बेसिकली एक हाकिम जो है वक्ती तौर पर डिसीजन लेता है, सिचुएशन को लेकर डिसीजन लेता है. नेक्स्ट हाकिम आएगा, दूसरा हाकिम आएगा, दूसरा रूलर आएगा, वो नया डिसीजन लेगा, वो पिछले डिसीजन को, इमरान खान आए, परवेज मुशर्रफ के जो डिसीजन है उनको चैलेंज किया, नवाज शरीफ के डिसीजन को चैलेंज किया, इमरान खान सबके बाद कोई और आएगा उसके जो डिसीजन उनको चैलेंज करेगा, ये चलता रहेगा, लेकिन जो वही है उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता. और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात करते थे वो वही से बात करते, क्यों, अभी डिस्कस हो चुका कि अनरिसाइटेड जो वही है वो भी वही का पार्ट है बेसिकली. तो अब जो है इस ऑर्डर आर प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर एक हाकिम के, विच आर टू बी ओबेड बाय द सिटीजन इन दैट कैपेसिटी अलोन. और हाकिम के तो इसी तरह हम करेंगे, उस कैपेसिटी में सिटीजन जो है, शहरी जो है, उस कैपेसिटी में उसको फॉलो करेंगे, उसको ओबे करेंगे. लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी डिस्कशन है, जो भी बातें हैं, जो भी आपने बात की या ऑर्डर दिए, हुक्म किए, वो रूलर के तौर पर नहीं थी, आप सल्लम के नबी के तौर पर. अच्छा अब अगला जो पॉइंट है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जो कुरान से रेलेवेंट अथॉरिटी है और जो प्रैक्टिकल लाइफ से रेलेवेंट अथॉरिटी है उसको हम डिस्कस करते हैं. तो द होली कुरान हैज नॉट ओनली स्ट्रेस ऑन द ओबीडियंस ऑफ द पैसेंजर. हम ओबीडियंस पे बात की, सिर्फ उस पर फोकस नहीं किया, उस पर स्ट्रेस नहीं किया, उस पर जोर नहीं दिया. एज ए जनरल रूल और प्रिंसिपल इट हैज ऑल्सो हाईलाइटेड द डिफरेंट शेड्स ऑन अथॉरिटी इन ऑर्डर टू एक्सप्लेन द स्कोप ऑफ हिज ओबीडियंस and the various jo mukhtalif angles ke jo hain where it is to be applied. Two authorities ko quran ne jo hain discuss kiya. First one, the prophet sallallahu alaihi wasallam authority to make law, law maker ke taur par. Wama ataakumur rasul fa khudhuhu wama nahaakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Surah hashr ayat number 7 ke andar allah ne farma diya wama ataakumur rasul fa khudhuhu, jo allah ke nabi tumhe de wo le lo, यानी उसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ले आओ, उसे ले लो, उसे एक्सेप्ट कर लो. वमा नहा तुम अन्हु फंतहू, और जिससे तुम्हारा नबी मना करे उससे तुम रुक जाओ. इससे क्या मतलब है, नबी लॉ मेकर है, नबी ने जो कानून बनाए हैं अपनी सुन्नत में, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, अपनी सेइंग के थ्रू जो प्रिंसिपल्स बनाए हैं वो हमारे लिए मानना जरूरी है. तो नबी की कैपेसिटी इताअत में अगर आप देखें, इत्तिबा में देखें, तो नबी की फर्स्ट कैपेसिटी वो लॉ मेकर है. उन्होंने कानून बनाए हैं, उनके बनाए हुए कानून को हमें अपने कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट भी बनाना है, अपने ऑर्डिनेंस का पार्ट भी बनाना है, अपने आर्टिकल जितने भी सारे हमारा कानून उसका पार्ट बनाना है. वो अलग बात है, हमारे मुल्क में वो कानून को उसका पार्ट नहीं बनाया जाता, सिर्फ बातों बातों में पार्ट बनाया. लेकिन नबी जो है अथॉरिटी है, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी टू मेक लॉज, कानून बनाने की अथॉरिटी. इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जो है आपके सामने, ए वुमन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ असद, एक असद कबीला है, उसकी एक औरत आई अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एंड सेड, आई हैव कम टू नो दैट यू होल्ड सच एंड सच थिंग्स एज प्रोहिबिटेड. आई हैव गॉन थ्रू द होल बुक ऑफ अल्लाह इन कुरान बट नेवर फाउंड एनी सच प्रोहिबिशन इन इट. कि आप अब्दुल्लाह बिन मसूद ने मुखातब होकर कहा, आप तो कहते हैं ये चीजें मना है, ये चीजें मना है, तो मैंने पूरा कुरान पढ़ लिया, मुझे तो कुछ नहीं मिला जो आप कह रहे हैं मना है. तो अब्दुल्लाह बिन मसूद ने उनको जवाब दिया, हैड यू रीड द बुक you would have found it. Allah Almighty says, whatever the messenger gives, you take it, and whatever he forbids, you refrain from it. ki jo cheez nabi de usko le lo, jo nabi mana kare usse roko. kya tumne padha nahi? yani kehne ka maqsad ye, ibn majah ki riwayat hai, kehne ka maqsad ye tha abdul mansur radhan kya, ki jo cheeze maine mana ki hain, jo maine kaha ki prohibited hain,
वो बेसिकली मैंने नबी की सुन्नत से कहा कि नबी ने मुझे दिए, और अब्दुल्ला बिन मसूद ने सबसे ज्यादा वक्त नबी की के साथ गुजारा, यानी 32 हिजरी में इनका इंतकाल होता है, उससे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के फर्द तसव्वुर किए जाते थे। आप के साथ सफर में जाना, इधर जाना उधर जाना, भाई सब जगहों पे आप के साथ हुआ करते। तो बहरहाल उनने बहुत सारी चीज़ें कलेक्ट की, उनको लिखा भी रिटर्न फॉर्म में, उनके पास महफूज थी, वो बताया करते थे। तो इससे ही पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लॉ मेकर हैं, आप सल्लम ने जो भी कानून दिए उनको हमारा मानना हमारे लिए। सेकेंड अथॉरिटी आप सल्लम, द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी इन इंटरप्रेट द होली कुरान, कुरान की तशरीह करना है आप सल्लम की अथॉरिटी। कुरान की वही तशरीह एक्सेप्टेबल है जो नबी ने की है, नबी की तशरीह के खिलाफ कोई तशरीह की जाएगी वो एक्सेप्टेबल नहीं है। आज मीडिया पे बैठ के एक स्कॉलर से पूछा जाता है कि हूर के कॉन्सेप्ट के बारे में, तो आगे से ही करके ऐसे करके वो नबी की सुन्नत को उड़ा के रख देते हैं, और वो आप अगर उसकी स्किप क्लिप जो है सर्च करेंगे, मैं नाम नहीं ले रहा, मुनासिब नहीं लगता, तो वो ऐसे करके कहते हैं हूर का जो कॉन्सेप्ट है, या आपकी दुनिया वाली बेगमात ही मिलेंगे, ये हूर का कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं है। तो वो जो इतनी सारी अहादीस हैं और नबी की जो तशरीहात हैं वो सारी, जिसमें वो हूर दुआ करती है, कहती है और उस दुनिया की औरत से कहती है कि ए बेगम साहिबा, तू मेरे इस होने वाले शोहर को ना सता, ये मेरे पास आएगा, इन नेमतों में आएगा, तो उस हूर का कॉन्सेप्ट कहाँ चला गया? बेसिकली वो सुन्नत को नहीं मान, वो हदीस की ऑथेंटिसिटी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक्सप्लेनेशन कुरान की दी है, सूरह रहमान की जो एक्सप्लेनेशन, हूर की जो एक्सप्लेनेशन दी है, वो एक्सप्लेनेशन को वो मानता नहीं है, इसलिए उसने इनकार कर। और बहुत सारी चीजें सूद के बारे में अभी अदालत के अंदर 2015 तक जो है कोई एक स्कॉलर भी था जिसने सूद के हक में दलाइल दिए हो, वो स्कॉलर खड़े हो गए और सूद के हक में दलाइल देना शुरू कर दिए कि ये बैंकिंग के अंदर जो सूद है ये सूद नहीं है, क्योंकि वो कुरान की जो एक्सप्लेनेशन नबी ने दी है उसको नहीं मानता। जाहिर डायरेक्टली नहीं कहता, वो उसूल बना बना के, प्रिंसिपल बना बना के आप सल्लम की इस अथॉरिटी को वो चैलेंज कर, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि आज जो बैंकिंग का सूद है ये सूद नहीं, उन्होंने सूद को जायज़ करार दे दिया। और ये भी कहा उन्होंने, मैं कभी मौका मिलेगा तो आप लोगों से शेयर भी कर लूंगा, ये भी कहा कि सूद खाने वाला हराम है, सूद देना जो है हराम नहीं है। हालांकि नबी करीम की रिवायत है मुस्लिम शरीफ की, अल आखिदु वल मुती, देने वाला लेने वाला दोनों नाजायज हैं, दोनों हराम खा रहे हैं, क्योंकि वो ऑथेंटिसिटी आप सुनना मानता नहीं, आप सुन की एक्सप्लेनेशन को मानता नहीं है, सिर्फ कुरान को मानता है और स्पेसिफिक जो अहादीस हैं उनको मानता है, उसकी वजह से उन्होंने सूद को हलाल करा। इसलिए ये मैं डिस्कशन कर रहा हूँ कि जो आप सल्लम की सेकंड अथॉरिटी है कुरान, इस इस्लाम से रेलिवेंट जो है, द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू इंटरप्रेट द होली कुरान, कुरान की एक्सप्लेनेशन वो एक्सेप्टेबल है जो नबी ने, उसको अगर डिनाई करेगा, उसको कोई रिजेक्ट करेगा, उसकी बात एक्सेप्टेबल नहीं है, उसकी तशरीह एक्सेप्टेबल नहीं है। उसको सुनने से पहले गौर करा करें आप लोग कि मैं किसको सुन रहा हूँ। अल्लाह फरमाते हैं वह अनजलना इलैका ज़िक्रा, इस जिक्र को, इस कुरान को हमने तुम्हारी तरफ उतारा है, लितुबय्यिना लिन्नासि, ताकि तुम इसकी वजाहत करो लोगों के लिए, मा नुज़िला इलैहिम, जिस कुरान को उनकी तरफ उतारा गया। तशरीह करना ये नबी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, और अल्लाह ने खुद फरमाया कि तो आपकी जिम्मेदारी है उनकी तरफ तशरीह करो, वलअल्लहुम यतफक्करून, जब आप तशरीह करेंगे, वाजे करेंगे, वजाहत करेंगे, तो उनकी फिक्र करेंगे, पॉन्डर करेंगे, गौर करेंगे, फिक्र करेंगे, उनको समझ आएगी, उनकी प्रैक्टिकल लाइफ चेंज होगी। वह अनजलना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफक्करून, इस आयत से क्या समझ में आता है? ये समझ में आता है कि आप सल्लम की एक्सप्लेनेशन एक्सेप्टेबल है। तो सेकंड जो हमने सेकंड क्वेश्चन अथॉरिटी पे जो हमने बात की, अब एक क्वेश्चन और सामने आता है, वही आता है, डज द होली कुरान नीड एक्सप्लेनेशन, के कुरान की एक्सप्लेनेशन की जरूरत है? द क्वेश्चन इज वेदर द होली कुरान नीड्स एनीवन टू एक्सप्लेन इट्स कंटेंट्स। The Holy Quran in certain places seems to claim that its verses are self-explanatory, easy to understand and clear in their meanings, so any external explanation should be uncalled for. Why then is the prophetic explanation so much stress upon? So jab Quran khud keh raha hai walaqad yassarna al-Qurana lidh-dhikri fahal min mudhkir, kya humne Quran ko aasan bana diya? तिबियान लिकुल्ली शय, कुरान में हर चीज की वजाहत है, तो फिर क्यों इस पे उलामा स्कॉलर जोर देते हैं कि प्रोफेटिक एक्सप्लेनेशन सो मच स्ट्रेस? तो आप सल्लम की एक्सप्लेनेशन पे बहुत ज्यादा जोर देते हैं कि हदीस से कुरान को समझो, हदीस से कुरान को समझो, हदीस के तनाजुर में कुरान को समझो, इतना ज्यादा जोर क्यों देते हैं? ये थर्ड क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन था आप सल्लम की कैपेसिटी, ये आप सल्लम की सुन्नत, आप सल्लम की कैपेसिटी क्या है, आप किस आए हैं आप एज ए मैसेंजर। सेकेंड क्वेश्चन था कि आप रूलर थे, यस थे, लेकिन आप मैसेंजर थे, आपने जो भी हुक्म दिया एज ए मैसेंजर दिया।
थर्ड जो आपकी कैपेसिटी को हमने देखा उसको हम क्वेश्चन नहीं कह सकते, लेकिन उसके अंदर आप समझ सकते हैं कि आप सिस्टम की दो मेन अथॉरिटी थी, फर्स्ट अथॉरिटी लॉ मेकर, सेकेंड अथॉरिटी एक्सप्लेनेशन का एक्सप्लेन करना कुरान को। अब इसी थर्ड क्वेश्चन की बेस पर एक क्वेश्चन रेज होता है, डज द होली कुरान नीड एक्सप्लेनेशन, कुरान की एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। आज लोग कहते हैं कि जो नेचर है ये एक्सप्लेनेशन है कुरान की, आप सल्लम की अहदीस को मानना, आप सल्लम की अहदीस से कुरान को समझना जरूरी कोई नहीं, आप कुरान को डायरेक्टली समझें, उसकी ट्रांसलेशन समझें, आपको अहदीस का नॉलेज नहीं तो कोई मसला नहीं, आपको कुरान समझ आ जाएगा। तो फिर ये जो स्कॉलर क्या पागल है ये लोग कि भाई कुरान की एक्सप्लेनेशन के लिए कहते हैं हदीस को मानो, हदीस के साथ कुरान को समझो। तो ये एक क्वेश्चन है जो थर्ड क्वेश्चन की बेस पर रेज होता है। थर्ड क्वेश्चन क्या था? थर्ड क्वेश्चन आप सब की अथॉरिटी जो थी, टू मैन अथॉरिटीज को चैलेंज किया गया उसकी बेस पर। तो द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज फाउंड इन द होली कुरान इटसेल्फ, आपको होली कुरान में इसका जवाब मिल जाएगा। ए कंबाइंड स्टडी ऑफ द रेलिवेंट वर्सेस reveals that the Holy Quran deals with two different types of subjects. अगर कुरान को आप डिटेल में पढ़ेंगे तो कुरान दो तरह के सब्जेक्ट्स को कवर करता है। एक जो है वो जनरल स्टेटमेंट्स हैं अबाउट द सिंपल रियलिटीज, आम जो हकायक है दुनिया के, किस्से हैं, वाकयात हैं, नबियों के वाकयात हैं, ज़मीन के बारे में बातें हैं, आसमान के बारे में बातें हैं, इसी तरह नेमतों की बातें हैं, इस तरह की जो बातें हैं ये सादा सी बातें हैं। तो इसको कुरान ने जिक्र के नाम से कहा है। एक तो ये है कि इन्ना नहनु वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, तो एक वो सादा चीजें हैं जो हर बंदा समझ सकता है, उसके लिए कोई डिटेल अहदीस का इल्म या इसी तरह बाकी चीजों का जो मैंने कुरान के अंदर डिस्कस किया उसकी कोई जरूरी नहीं है। तो सादा सादा चीजें हैं कायनात के, जो सादा सादी जो सबको नजर आती हैं कि आप ऊंट की तरफ देखो, कई फ़खुलत कैसे अल्लाह ने बनाया, तो इस तरह की जो मिसालें अल्लाह तला दी हैं सादा सादा मिसालें, ज़मीन के जो हकायक को बयान किए, एक तो इस चीज़ों को कवर किया। सेकंड, जो अदर टाइप ऑफ सब्जेक्ट कंसिस्ट ऑफ द इम्पेरेटिव्स ऑफ शरिया, द प्रोविजंस ऑफ इस्लामिक लॉ, द डिटेल्स ऑफ डॉक्ट्रिनल इशूज, द विजडम ऑफ द सर्टन इंजेंशंस एंड द अदर एकेडमिक सब्जेक्ट्स, वो प्रैक्टिकल जो अहकाम हैं, इंजेंशन जो हैं, वो प्रैक्टिकल जो हम काम करते हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और इस तरह की जो प्रैक्टिसेस हैं, इनके बारे में जो डिस्कशन की है, सेल परचेज कॉन्ट्रैक्ट के बारे में डिस्कशन की है, निकाह के बारे में डिस्कशन की है। तो सेकंड जो है कि जहाँ पे लॉ के बारे में बात करता है, ये दो बेसिकली सब्जेक्ट्स हैं जिनको कुरान जो है कवर करता है, डिस्कस करता है। तो अगर आप फर्स्ट को देखें, द फर्स्ट टाइप ऑफ सब्जेक्ट विच इज टर्म इन द होली कुरान ज़िक्र, ज़िक्र उसको कहा है, द लेसन, द सरमन, द एडवाइस इज नो डाउट सो इजी टू अंडरस्टैंड दैट इवन एन इलिटरेट रस्टिक कैन बेनिफिट फ्रॉम इट विदाउट हैविंग रिसोर्स टू एनीवन एल्स। इट इज इन दिस टाइप ऑफ सब्जेक्ट दैट द होली कुरान सेज वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है, कोई नसीहत पकड़ने वाला है, कोई इससे एडवाइस लेने वाला है, कोई नसीहत पकड़ने वाला। तो जो नसीहत पर मबनी चीज़ें हैं, जो नसीहत पर मबनी चीज़ें हैं वो कुरान ने जो मेंशन की हैं, तो उसके समझने के लिए कोई आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर दूसरे एंगल से देखें, जो सेकेंड है, सेकेंड टाइप जो है जिसमें लॉ को डिस्कस किया जाता है, प्रैक्टिकल एंगल्स को डिस्कस किया जाता है, प्रैक्टिसेस को डिस्कस किया जाता है, तो उसके बारे में कुरान कहता है तिलकल अमثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون, कि ये जो मिसालें हम जिक्र करते हैं, मिसालें देते हैं, इसको समझते हैं आलिम लोग जो जानते हैं। तो जाहिर बात है इसका मतलब है कि जो जानते हैं वो समझते हैं। तो हर बंदा कुरान की जो लॉ मेकिंग और लॉ और जो प्रैक्टिकल लाइफ को जो डिस्कस किया उसको समझना आसान, तो वो इजी नहीं है। The easiness of the subject of the first type does not exclude the necessity of the prophet who can explain all the legal and practical implications of the imperatives contained in the Holy Quran. The practices hain namaz, roza, haj, zakat, wo sari tashriahat uska inkar nahi kiya ja sakta, to iske liye aap sallallahu alaihi wasallam ki explanation ki zarurat hai. Agar aap sallallahu alaihi wasallam ki explanation na hoti to bataye aap namaz kaise padhte? Panch waqt ki namaz Quran mein kaha likha hai panch waqt namaz padhna? कुरान में कहाँ लिखा हुआ है कि दो रकत सुन्नत है और दो रकत फ़र्ज़ हैं सुबह की नमाज में, चार रकत फ़र्ज़ हैं जोहर की नमाज में, कहाँ लिखा है? ये सारा हदीस में आप सल्लम ने प्रैक्टिकली नमाज पढ़ना सिखाया है,
हज के बारे में आज अल्लाह ने कहा हज करो, अब हज में कौन से अरकान हैं, तवाफ कैसे करना है, तवाफ कुदूम क्या है और वकूफ़ मुजदलफा क्या है, अरफात क्या है, अरफात में क्या करना है, ये सारा कुछ कैसे दिखाएंगे? आप सुन करके दिखाएं, प्रैक्टिकली करके दिखाएं। ज़कात देनी है तो कुरान ने कहा ज़कात दे दो, कितने परसेंट देनी है, कुरान ने मेंशन किया कितने परसेंट ज़कात देनी है, हदीस ने बताया है कितने परसेंट, ज़कात का सिलेबस क्या है किसने बताया, नबी ने बताया। रोजे रखने हैं, अतिम सियाम इलल्लाह, रात तक रोजे पूरे करो, तो रोजों में किस किस चीज़ से रुकना है, कुछ चीज़ों को कुरान ने मेंशन किया है लेकिन बाकी जो डिटेल है वो किसने बताई, नबी ने प्रैक्टिकल रोजे रख के दिखाए। क़ियामुल लैल की बात करते हैं, तरावी की बात करते हैं, तहज्जुद की बात करते हैं, ये सारी चीज़ें, तहज्जुद भी करो तो तहज्जुद कैसे पढ़नी है, नबी ने करके दिखाया, इसलिए एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। लेकिन जो नसीहत की चीज़ें हैं, इबरत लेने की जो चीज़ें हैं, वाकयात हैं, उनको समझने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक्सप्लेनेशन ना भी हो तब भी आप उस कुरान के एंगल को समझ सकते हैं। तो ये दो एंगल हैं कुरान के, इनको इस तरह समझा जा सकता है। अच्छा, जो अगला मेन क्वेश्चन है, द टाइम लिमिट ऑफ द प्रॉफिट अथॉरिटी, के फोर्थ क्वेश्चन ये है कि बाज ने ये कहा कि भाई आप सल्लम अथॉरिटी हैं, आप सल्लम की बातें बाइंडिंग हैं, आप सल्लम ने जो भी प्रैक्टिकल किया वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल है, वो ठीक है, ओके है, लेकिन जो भी आप सल्लम ने किया वो आप सल्लम के दौर के लिए था, हमारे दौर के लिए। इट इज समटाइम्स आर्गुड बाय दोस हु हेजिटेट टू एक्सेप्ट द फुल अथॉरिटी ऑफ द सुन्ना दैट व्हेनेवर द होली कुरान हैज कन्फर्ड ऑन द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एन अथॉरिटी टू मेक लॉस or to explain and interpret the book, it means this authority to be binding on the people of the Prophet sallallahu alaihi wasallam time on. They were under the direct control and the instant supervision of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and were addressed by him face to face. Therefore, the prophetic authority was limited to them only, it cannot be extended to all the generation for all time to come. ek question ye raise karte hain ke aap sun ke jo muhatib the sahaba the, aap sun ki shariat, aap sun ki saying, aap sun ke aqwal afal, aap sun ki sunna ke us time period tak thi, wo time period khatam, aap sun ki jo authenticity thi, authority ki thi sunna ki, wo khatam ho gayi. ye question hai. This contention leads us to this discovery of the time limits of the prophetic authority. The question is whether the authority of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was confined to his own time, or it is an everlasting authority which holds good for all times to come. But if the authority is a prophetic authority, अच्छा एक बात जो हम पहले discuss करके आ जाएं, सीधी सी बात है. जब आप सल्लम को आपकी रसूल होने के एंगल से एक्सेप्ट करेंगे तो रूलर के एंगल से एक्सेप्ट नहीं करेंगे, जो हम डिस्कस कर चुके हैं. तो ज़ाहिर बात है रसूल की अथॉरिटी तो अपनी उम्मत के लिए होती है, तो इसलिए उम्मत के लिए होती है. तो अब ये क्वेश्चन तो ख़त्म हो गया कि आप सल्लम एज ए रूलर थे तो आप सल्लम की जो भी रियायत थी उसके लिए आपकी अथॉरिटी थी, आपकी सुन्नत की अथॉरिटी रियायत के लिए, ये पहले डिस्कस कर चुके. उसको सामने रखते हुए हम ये कहेंगे, अब इतना क्वेश्चन बाकी रह जाता है कि भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अथॉरिटी, आप सल्लम जो नबी थे वो नबी सिर्फ सहाबा के लिए थे या सारी उम्मत के लिए थे. तो एक इतना सा रह गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत एक खास उम्मत के लिए थी, एक खास जमाने के लिए थी, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत सारे जहानों के लिए थी. तो इतना क्वेश्चन रह जाता है. फर्स्ट क्वेश्चन, आप एज ए रूलर, आप हम उनको बे नहीं करते, वैसे एज ए मैसेंजर है बे करते हैं, हम उनकी बात मानते हैं, उनकी इताअत करते हैं, उनकी इत्तेबा करते हैं, ये बात हम डिस्कस कर चुके हैं. अब एक ही क्वेश्चन ले जाता है तो फिर आप सल्लम की इत्तेबा करनी है तो आप सल्लम की अगर टाइम लिमिट लगा देनी, जैसे इनका क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन, टाइम लिमिट लगा भी दो तो चलो टाइम लिमिट लगाएं तो आप सल्लम की मैसेंजर होने के ऊपर टाइम लिमिट लगाएंगे तो आप सल्लम मैसेंजर थे, सिर्फ सहाबा आपकी उम्मत थी या बाकी लोग भी आपकी उम्मत है, सिर्फ सहाबा के दौर में आप नबी थे या बाकी दौर में भी आप नबी थे, इसको हम देखते हैं. Let's seek the answer from the Holy Quran. तो हम उस कुरान में देखते हैं कि आप सल्लम की नबुवत किन लोगों तक थी और किन लोगों के लिए थी, उसको थोड़ा सा हम एक एंगल से डिस्कस करते हैं. फर्स्ट, अल्लाह तआला फरमाते हैं, द होली कुरान सेज, कुल या अय्युहन नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ. ए लोगो, अन्नास कहा है, सामने मुखातिब जो भी लोग हैं जिनको लोग कहते हैं, अन्नास कहते हैं, मैनकाइंड कहते हैं जिनको, तो इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, में तुम सब की तरफ रसूल हूँ. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रसूल सिर्फ सहाबा की तरफ नहीं थे, लोगों की तरफ थे, तमाम लोगों की तरफ थे.
वमा अरसलनाका इल्ला काफतन लिन्नासी बशीरन व नदीरा वलाकिन अक्सरन नास ला यालमून, हमने तमाम लोगों के लिए तुम्हें बशीर और नदीर बना के भेजा है। और तीसरी आयत जो है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने तमाम जहानों के लिए तुम्हें रहमत बना के भेजा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबुवत है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के साथ खास नहीं थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत तमाम जहानों के लिए थी, तमाम उम्मतों के लिए है और तमाम जमानों के लिए है, क़यामत तक के जमानों के लिए। और इसके ऊपर एक बात जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत को ख़त्म करने की बात करते हैं, इट इज़ आल्सो मेंशन इन द होली कुरान दैट द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज द लास्ट मैसेंजर आफ्टर होम नो प्रॉफिट इज टू कम, आप आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। वमा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन व काना अल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीमा, के ये नबी तुम्हारे तुम में से किसी के बाप नहीं है तुम मर्दों में से, लेकिन ये रसूल हैं और आखिरी नबी हैं, इनके बाद किसी नबी नहीं आना। जिल्ली ब्रोजी जो कादियानी कहते हैं किसी नबी नहीं आना, सिर्फ मोहम्मद नबी के आखिरी नबी, जब आखिरी नबी हैं तो ये आखिरी नबी इस उम्मत के लिए यही नबी है, इसके बाद कोई नबी नहीं आना। तो लिहाजा टाइम पीरियड के साथ लिमिट आना, द टाइम लिमिट ऑफ द प्रोफेटिक अथॉरिटी, ये गलत है, ये ठीक नहीं है, क्योंकि आप आखिरी नबी हैं, आप उस वक्त के लिए भी नबी थे, अब के लिए भी नबी हैं। आप को हमने फॉलो करना है इन कैपेसिटी ऑफ प्रॉफिट, इन कैपेसिटी ऑफ मैसेंजर, आपकी जो कैपेसिटी है मैसेंजर होने की कैपेसिटी है, नबी होने की है, प्रॉफिटिक कैपेसिटी है, उसमें हमने फॉलो करना है। और आप प्रॉफिट हैं सहाबा के लिए भी, ताबीन के लिए भी, हमारे लिए भी, हमारे आने वाले बाद वाली नस्लों के लिए। और आप ने इसको क्लियर किया है एक हदीस के अंदर, ये सही बुखारी की हदीस है, इमाम बुखारी फरमाते हैं हद्दसनी मोहम्मद इब्न बशार हद्दस قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فرات قال سمعت ابا حازم قال قعدت ابا هريره, ابا حازم فرماتے ہیں کہ میں نے خمس سنین پانچ سال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ گزارے, اور فرماتے ہیں سمعته يحدث عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم, وہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کیا کرتے تھے, قال كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء, कि बनी इसराइल के जो सियासी लीडर होते थे, उनके जो सियासत करते थे, उनको लीड करते थे, वो अंबिया होते थे, कुल्लमा हलका नबीउन खलफहु नबीउन, जब कोई नबी दुनिया से चले जाते थे एक और नबी आते थे और उनकी जो इस्लाह फरमाते थे। व इन्नहु ला नबी अबादी, अल्लाह अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे बाद कोई नबी नहीं, बस यकून खलफा फयकसुरून, मेरे बाद मेरे खलीफा होंगे, मेरे नायब होंगे, मेरी तालीमात को दुनिया में फैलाएंगे, लेकिन मेरे बाद नबी कोई नहीं। इससे पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के लिए नहीं है, बल्कि बाद के दौर के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत जो है वो एक्सेप्टेबल है। जो फिफ्थ क्वेश्चन है इसको इंशाल्लाह अल्लाह ने कहा तो नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो फिफ्थ क्वेश्चन ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत की अथॉरिटी है वो सिर्फ नज़रियात में है और कुछ रसूमात में है, बाकी जो दुनियावी मामलात हैं, जो दुनियावी मामला जैसे ट्रांजैक्शन है, इकोनॉमिक सिस्टम है, सोशल सिस्टम है, इसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी नहीं है, ये क्वेश्चन रेज किया गया। जैसे दूसरे मज़हब के अंदर मज़हब को एक पर्सनल मैटर कहते हैं, तो हमारे यहाँ क्या मज़हब पर्सनल मैटर है, ये भी ओरिएंटलिस्ट ने इसके ऊपर वर्किंग की और ये क्वेश्चन रेज किया। तो इसको इंशाल्लाह जो है हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अल्लाह ने चाहा तो उसको कवर करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अथॉरिटी है वो सिर्फ पर्सनल मैटर के अंदर नहीं है, वो बिलीव्स के अंदर नहीं है, फेथ के अंदर नहीं है, बल्कि प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर भी है। इसकी कम्प्रीहेंसिव ओवरव्यू इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट मॉड्यूल के अंदर भी दूंगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जज़ाकुमुल्लाह।